So in the previous videos, we have completed the four phylum, starting with Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes. Now, in these videos, we are discussing the fifth phylum, and that fifth phylum is Aschelminthes after Platyhelminthes. Helminthes. And the members of these ASCII helminthes show some similarities. इसलिए उनको इकट्ठा करके इस ग्रुप में ऐड किया गया है. तो एज यूजुअल एज पर आवर फ्रेम ऑफ अंडरस्टैंडिंग सबसे पहला पॉइंट होगा जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स. जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स. फर्स्ट जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स shown by members of ASCII. कैसा कि उन लोगों का बॉडी जो है, बॉडी इज सर्कुलर इन क्रॉस सेक्शन. बॉडी इज सर्कुलर इन क्रॉस सेक्शन. हेंस उन लोगों को कहा जाता है राउंडवर्म. क्या कहा जाता है? उन लोगों को कहा जाता है राउंडवर्म्स. इसलिए जो मेंबर्स एस्की हेलमेंथिस के हैं, उन लोगों को कॉमनली क्या कहा जाता है? तो दीज आर कॉल्ड एज अ राउंडवर्म्स. राइट. सर्कुलर इन क्रॉस सेक्शन सिस्टम मीनिंग क्या है? अगर तुम बॉल, ये बॉल है, इसको अगर कहीं से भी कट करोगे सेंट्रल एक्सिस से, तो तुमको क्या मिलेगा? सर्कल मिलेगा. सर्कल लाइक स्ट्रक्चर मिलेगा. उसको कहते हैं सर्कुलर. सर्कुलर इन क्रॉस सेक्शन. इनको कहीं से भी कट करोगे तो यू गॉट द सर्कल. हेंस दे आर कॉल्ड एज roundworm. So this is what the first general characteristics. Now second general characteristics considering habitat. कहाँ रहते हैं, कहाँ मोस्टली पाए जाते हैं. So first they are free living. कैसे है? फ्री लिविंग है. सेकेंड दे आर एक्वाटिक. थर्ड दे आर टेरेस्ट्रियल. टेरेस्ट्रियल मतलब लिविंग ऑन द लैंड, लैंड में रहने वाले. फोर्थ दे आर पैरासाइट. कैसे हैं? पैरासाइट्स भी है. पैरासाइट्स कैसे कैसे हैं? तो दे आर द पैरासाइट्स ऑफ प्लांट. They are also the parasites of animals. Parasites of plants and parasites of animals. So they have the diverse habitat. जैसा कि platyhelminthes endoparasites. These are free living, aquatic, terrestrial, and parasites also. So this is what the second general points. Now third is ये first हो गया. फर्स्ट होने के बाद एज पर अवर फ्रेम कौन सा पॉइंट है? अवर सेकेंड पॉइंट है स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स. कौन से स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स? उसमें स्पेशल फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है एलिमेंटरी कैनाल. एलिमेंटरी कैनाल मतलब डाइजेस्टिव ट्रैक्ट. डाइजेस्टिव ट्रैक्ट. उन लोगों का डाइजेस्टिव ट्रैक्ट मतलब जैसा कि ट्रेन का ट्रैक्ट होता है ना, तो उस तरह एलिमेंटरी कैनाल दूसरा नेम मैंने उसको कहा है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट. इज कंप्लीट. कैसा है? इज कंप्लीट. जैसा हमने प्लैटीहेल्मिन्थेस में कहा था कि डाइजेस्टिव सिस्टम इज इनकम्प्लीट, ओनली वन ओपनिंग विच सर्व एज माउथ एंड एनस. यहां पर वैसा नहीं है. That is comparative point. Elementary canal is complete मतलब it have two openings. कितने ओपनिंग होंगे?
दो ओपनिंग है, इसलिए उसको क्या कहा गया है कि एलिमेंटरी कैनाल इज कंप्लीट विथ वेल डेवलप्ड मस्कुलर फेरिंग्स, विथ वेल डेवलप्ड muscular pharynx, right? With well developed muscular pharynx. This is what very specialized characteristics of member of Aschelminthes, right? So second कौन सा कहा तक elementary canal is complete with well developed muscular pharynx. That is the first specialized characteristics of member of Aschelminthes. Second is regarding excretion and osmoregulation. Second is regarding excretion. एंड एक्सक्रीशन आपको पता है कि व्हाट इज मीन बाय एक्सक्रीशन? एक्सक्रीशन एक ऐसी प्रोसेस है कि जिस प्रोसेस से लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने बॉडी के अंदर जो नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोड्यूस होते हैं उसको बाहर निकालता है. सो यहाँ पे एक्सक्रीशन इज कैरिड आउट विद द हेल्प ऑफ एक्सक्रेटरी ट्यूब्स. एक्सक्रेटरी ट्यूब्स मतलब एक्सक्रेटरी ट्यूब्स इन लोगों में एक्सक्रीशन का काम करते हैं, राइट? इन लोगों में एक्सक्रीशन का काम करते हैं. जैसे प्लेटी हेलमिंथिस को अगर आपको याद होगा तो वहां पे फ्लेम सेल्स काम करते हैं, यहाँ पे एक्सक्रेटरी ट्यूब्स आते हैं. सो दीज आर द टू स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स इन लोगों में मेंबर ऑफ एस्कीहेलमिंथेस, राइट? सो ये होने के बाद जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स और स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स होने के बाद देयर आर सम आल्सो मेजर और इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि एस्कीहेलमिंथेस के मेंबर में प्रेजेंट होती है. अब उसको डिस्कस करेंगे. तो सेकेंड वन इज, अब तक आपने एक ही वर्ड सुना होगा. कौन सा वर्ड सुना है अब तक आपने एक ही वर्ड सुना है, दैट इज हर्माफ्रोडाइट. मीन्स अब तक के आने वाले फाइलम में यही था. हर्माफ्रोडाइट मीन्स sexes are not separate, but the members of Aschelminthes are dioecious. कैसे है? Dioecious. एंड dioecious मतलब sexes are separate. कैसे है? Sexes are separate like human being. We are dioecious. Male have male sex organs, and female have female sex organs. Like that. So these are dioecious. And उसका meaning क्या कहा? Dioecious means sexes are separate. Right? Sexes are separate. Male organism and female organism are different. कैसे हैं? Male organisms are different from female organisms. Often, बहुत जगह पे females are longer than males. कैसे हैं? फीमेल्स आर ऑफन लॉन्गर देन मेल्स. फीमेल्स बाय लेंथ अगर लॉन्ग लेंथ कंसिडर करेंगे तो ऑफनली फीमेल्स कैसे हैं? बड़े हैं इन साइज, इन लेंथ, राइट? दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. डायोइसियस. सेकेंड, फर्टिलाइजेशन. इन लोगों में फर्टिलाइजेशन कैसे होता है? सो वेरी सिंपल, फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल. ऐसा है? इंटरनल. देन सेकेंड एडजेसेंट पॉइंट कौन सा है? दैट इज डेवलपमेंट. इन लोगों में डेवलपमेंट कैसा है? द मेंबर ऑफ एस्कीहेलमिंथेस डेवलपमेंट इज डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट ऑल्सो. डायरेक्ट भी है एंड इनडायरेक्ट भी है. डायरेक्ट मतलब
दे आर गिविंग डायरेक्ट बर्थ टू द यंग वंस, एंड इनडायरेक्ट मतलब थ्रू लार्वल स्टेजेस, थ्रू लार्वल stages, and direct means giving birth of young ones, giving birth of young ones. So this is the another 2 points. Dioecious sexes are separate. Second, fertilization कैसा है? तो fertilization is internal and development कैसा है? Direct or indirect, right? Then another important point is कौन से members हैं? That is examples. And ये examples पूरे फाइलम के एग्जाम्पल्स आपके बुक में जितने भी दिए हैं उनको याद ही रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे कौन से एग्जाम्पल्स है, कौन से मेंबर्स है विच बिलोंग्स टू द एस्कीहेलमिंथिस ग्रुप? नंबर 1, एस्कैरीज, फर्स्ट एग्जाम्पल। सेकेंड एग्जाम्पल, ऊचेरेरिया, ऊचेरेरिया। थर्ड एग्जाम्पल, अनसाइक्लोस्टोमा। तो कितने एग्जाम्पल्स है? 3 एग्जाम्पल्स। फर्स्ट एग्जाम्पल कौन सा है? एस्कैरीज। सेकेंड एग्जाम्पल्स कौन सा है? ऊचेरेरिया। थर्ड एग्जाम्पल्स कौन सा है? अनसाइक्लोस्टोमा। दीज आर द मेंबर्स ऑफ फाइलम एस्कीहेलमिंथिस। याद रखना, राइट? अब एस्केरियासिस को कहते हैं राउंड वर्म। क्या कहते हैं? Ascarias is called as roundworm. Wuchereria is called as filarial worms. Filarial worms. And Uncyclostoma is called as hookworms. So these are the 3 another names. Ascaris, roundworm; Wuchereria, filarial worms; Uncyclostoma, hookworms. So Ascaris and Wuchereria, ये आपको 12th में आपको एक सेपरेट चैप्टर है दैट इज ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीजेस। उसमें आपको ये 2 एस्कैरीज एंड ऊचेरेरिया का फिर से एक बार स्टडी करना है, इसलिए एस्कैरीज एंड ऊचेरेरिया। यहाँ पे कहा कि डायोइसियस सेक्सेस आर सेपरेट, मेल ऑर्गेनिज्म एंड फीमेल ऑर्गेनिज्म आर डिफरेंट, एंड यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिखा कि फीमेल आर लॉन्गर देन मेल्स। अगर ये मेल्स है तो फीमेल्स कैसे होंगे? somewhat longer, right? So this is the Ascaris, Wuchereria and Uncyclostoma. 3 एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं। इसके बाद द लास्ट पॉइंट जो हमारे फ्रेम में आता है, एंड कौन सा पॉइंट लास्ट में हमारे फ्रेम में है? दैट इज द क्लासिफिकेशन ऑफ एस्कीहेलमिंथिस ऑन द बेसिस ऑफ considering the basis of क्लासिफिकेशन। एंड हम लोगों को पता है कितने बेसिस है? टोटल 6 बेसिस है, उसमें से नोटोकॉर्ड इज फर्स्ट एंड सेगमेंटेशन इज लास्ट। उनको छोड़कर 4 अगर कंसिडर करेंगे, फर्स्ट इज लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, सेकंड इज बॉडी सिमेट्री, थर्ड इज डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन, एंड फोर्थ वन इज सीलो। ये 4 पॉइंट को अगर कंसिडर करेंगे एंड फिर एस्कीहेलमिंथिस को क्लासिफाई करेंगे, तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एस्कीहेलमिंथिस में ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। कौन सा? ऑर्गन सिस्टम। बॉडी सिमेट्री कौन सी है? तो बॉडी सिमेट्री इज बायलैटरल। डिप्लोब्लास्टिक या ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन है तो दे हैव ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन, मतलब 3 जर्माइनल लेयर्स।
एक्टोडर्म, मेसोडर्म एंड एंडोडर्म। एंड सीलोम को अगर कंसीडर करेंगे तो आपको याद होगा कि ये वीडियो हमने बनाया है, इसमें क्लियर कट मेंशन किया है कि एस्की हेलमिंथिस कंसीडरिंग सीलोम दे आर सूडोसीलोमेट, सूडो सीलोमेट। और एस्की हेलमिंथिस के ऊपर प्लेटी हेलमिंथिस और सीलोमेट। एस्की हेलमिंथिस के बाद ट्रू सीलोमेट। सो दिस इज द लास्ट पॉइंट, दैट इज कंसीडरिंग बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन। एस्की हेलमिंथिस कैसा है? ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, bilateral symmetry, they have triploblastic organization, and they are acoelomate, right? So at the last we'll take the review, उसका एक within 2 minutes का review करेंगे। First, Aschelminthes, member of Aschelminthes, body circular in cross section, hence called roundworms। कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? फ्री लिविंग, एक्वाटिक, टेरेस्ट्रियल एंड पैरासाइट। पैरासाइट ऑफ प्लांट में भी है एंड पैरासाइट ऑफ एनिमल्स में भी है। सेकेंड, एलिमेंटरी कैनाल कंप्लीट है विथ टू ओपनिंग्स with well developed muscular pharynx. That is very important. Then regarding excretion and osmoregulation, excretory tubes, and they perform excretion. Then कैसे है? Dioecious. Sexes are separate. Male is distinct from female. Often female is longer than male. And then fertilization कैसा होता है? Inside the body. Development both है, direct as well as indirect. एंड एग्जाम्पल कौन से है? तो 3 एग्जाम्पल है। नंबर 1 एस्कैरिस, नंबर 2 ऊचेरिया, नंबर 3 अनसाइक्लोस्टोमा। एंड फाइनली कैसे है? विच लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन? ऑर्गन सिस्टम। बॉडी सिमेट्री कौन सी है? बायलैटरल। ट्रिप्लोब्लास्टिक है। एंड लास्ट ओसिलोमेट। So in the next video we'll discuss the next phylum, and that is Annelida.